तो ये D2H का अडॉप्टर है एंड्रॉयड का। दोस्तों काफ़ी बढ़िया अडॉप्टर है ये कुछ इस तरह की इसकी पिन है, काफ़ी बढ़िया है दोस्तों अडॉप्टर। दोस्तों आप अपने एयरटेल या फिर अपने टाटा स्काई के सेट टॉप बॉक्स में भी यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों काफ़ी बढ़िया है अडॉप्टर। ये दोस्तों एंड्रॉयड सेट टॉप बॉक्स है, ये इसका ही अडॉप्टर है नया सेट टॉप बॉक्स का।